घूरना बंद करो, पहले सब्सक्राइब करो। तो हंसते रहो, खिलाते रहो और क्या ही मजेदार करते रहो। ये देखो पांडा क्या ही जबरदस्त ट्रायल मार रहा है और क्या ही जबरदस्त खाना खा रहा है साला मोटे कहीं के। ओए ये देख मोटे। तो ये देखो हम आ चुके हैं हमारा इवेंट की तरफ और ये देखो हमारा मिस्टर ट्रैक मिलने वाला है जो कि 10 बार बूया करने पर मिल जाएगा और क्या ही जबरदस्त लुक दिया जा रहा है। जो कि मास्टर ट्रक का ये स्किन गड्ढे का स्किन है जो कि तगड़ी सी है और बेहद सी है और यह क्या ही जबरदस्त ग्रीन जैसे बनाया हुआ है और क्या ही टट्टू बनाया है। ये देखो हीरोइक का बंडल का जैसा यहाँ बनाया हुआ है और ये देखो आगे की तरफ रड दिया गया है और यहाँ